व्यूअर्स, आज मैं आया हूँ बर्ड मार्केट आप लोगों के लिए एक बेहतरीन पिजन्स की वीडियो बनाने के लिए। व्यूअर्स, आप वीडियो देखने से पहले हमारा चैनल पेट्स डिस्कवरी ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन के बटन को दबाना ना भूलिए। व्यूअर्स, ये देखें वाइट कलर के बहुत ही खूबसूरत ये दोनों पिजन्स बैठे हुए हैं। ये इसकी दुम देखें, बिल्कुल जैसे मोर की दुम ऊपर खड़ी करता है वैसे ये है। इसके अलावा नीचे ये पेयर बैठा हुआ है। ये देखें, इन्होंने अपना अंडा भी दिया हुआ है। ये 2 अंडे दिए हुए हैं, एक ये पड़ा है, एक वो पड़ा है। इसके अलावा ये खूबसूरत पेड़, इसके नीचे ये देखें, और ये वाला ये भी बैठा हुआ है मादी, इसने भी अंडा दे रखा है नीचे। ये देखें, ऊपर ये पेड़ बैठा हुआ है, ये भी खूबसूरत है। ये देखें, ये आप लोग देख सकते हैं, ये ब्लैक एंड वाइट, ये भी बहुत खूबसूरत है पेयर। ये बैठे हुए हैं ग्रे कलर में। ये देखें जी, की दुकान जल्द है। और ये देखें, ये बहुत ही खूबसूरत पेयर बैठे हुए हैं। इसके अलावा ये सामने देखें, ये भी ब्यूटीफुल पेयर है। व्यूअर्स, आप हमारी वीडियो देखने के बाद इसको लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और हमारा चैनल पेट्स डिस्कवरी सब्सक्राइब करना ना भूलिए। वीडियो देखने का शुक्रिया।